फ्रिज एवं रेफ्रिजरेटर मध्य कौन रही पार्थक्य 99% लोक जानती नहीं असल फरक जानतु फ्रिज एवं रेफ्रिजरेटर मध्य पार्थक्य। आजिकल प्रायतः घरे घरे लोके फ्रिज व्यवहार करुछंती। खाइबा परे बळी जाउथबा खाद्य रखिबा पई फ्रिज रो व्यवहार करा जाय। एहासह फलमूल एवं पनीपरिबा को अधिक दिन सतेज रखिबा पई मध्य फ्रिज रो आवश्यकता पड़िथाय। सेहि भली खरा दिने ठंडा पानी टिके पीबा पई फ्रिज बेस काम रे लागिथाय। तेबे फ्रिज रो व्यवहार विषय रे बेसी किछि कहबा आवश्यक नाही, कारण फ्रिज रो व्यवहार विषय रे समस्त को बेस भल भाबे जणा। हेले अनेक समय आपण लोकन को फ्रिज को रेफ्रिजरेटर कहतबा मध्य सुनुथिबे। हेले आपण कोन केबे भाबिछंती कि फ्रिज एवं रेफ्रिजरेटर मध्य रे पार्थक्य कोन रहिथाय? आज हम आपण को फ्रिज एवं रेफ्रिजरेटर मध्य रे थिबा फरक विषय रे कहबो, काहे कि ना अनेक लोक ए दुईटी शब्द भितरे फरक भितरे द्वंद्व रे पड़ी जांती। आपण को कहि रखुछु जे फ्रिज को निज भाषा रे कहिले प्रशीतक यंत्र बा शीतल यंत्र बोली कहा जाय परिबो। रेफ्रिजरेटर को शीतल भंडार बोली मध्य कहा जाय, काहे कि ना यह सामग्री को ठंडा करबा सह सतेज रखिबारे सहायता करे। सेहिपरि संस्कृत रे फ्रिज को शीतकम बा शीतक बाटगृह कहा जाय। उर्दू रे फ्रिज को फुर्ज बोली कहा जाय। तेबे फ्रिज पानी को बरफ रे परिणत करुथबा बेले रेफ्रिजरेटर दीर्घ समय धरी जिनिस पत्र को ठंडा दे सुरक्षित रखिबारे सहायता करे। अन्य अर्थ रे कहिले फ्रिज रो फ्रीजर को फ्रिज बोली कहा जाय एवं फ्रीजर पूरा बॉडी को रेफ्रिजरेटर बोली कहा जाय। रेफ्रिजरेटर शब्दटी नीतिदिनिया व्यवहार पई बेस लंबा हो जाउथिबारु एथिरे जेपरि असुविधा न हुए सेथि पई रेफ्रिजरेटर को शॉर्ट रे फ्रिज बोली कहा जाय। वीडियोटी भलो लागिथिले लाइक करंतु। आगो को एफुली अपडेट पाइबा पई हम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक करंतु एवं सोशल मीडिया रे हमकु फॉलो करंतु।